हाय न्यू मेरे चैनल पे आज का ब्लॉग आज के ब्लॉग में कुछ बताना चाहता हूँ। कल नाइट में मैंने काम किया था, वो भी पाइप फिटिंग का। पानी का जो पाइप होता है ना, उसका फिटिंग मैंने किया था। आज अभी चल के दिखाता हूँ मैं किचन पे मैंने कैसे फिटिंग किया था। ये रहा फिटिंग। ये जो पाइप दिख रहा है वहाँ पे मैंने रात में नाइट में फिटिंग किया था। ये देखो, ये